ଭାଲୁ ଉପଦ୍ରବ ଏକାଙ୍କିକାର ଚତୁର୍ଥ କାଳାଂଶକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ପ୍ରଥମେ ବ୍ରହ୍ମନାଦ କରିନେବା। ସାବଧାନ ସିଦ୍ଧ ବ୍ରହ୍ମନାଦ ଓ ପିଲାମାନେ, ଗତ ଶ୍ରେଣୀରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ ଭାଲୁ ଉପଦ୍ରବ ଏକାଙ୍କିକାର କିଛି ବିଷୟବସ୍ତୁ ଆଗକୁ ଯାଇଥିଲେ, ଯେ ଟିଭିରେ ଆନାଉନ୍ସ ହୋଇଥିଲା ଗୋଟେ ଅନୁସନ୍ଧାନକାରୀ ସ୍କ୍ୱାଡ଼ ଗଠନ ହେବା କଥା ପଢ଼ିଥିଲେ। ତ ସେ ଭିତରେ ପୁଣି ନିଶାକର ବାବୁ ଲାଇଟ୍ ଲଗେଇଲା ବେଳେ ଯେତେବେଳେ ହଠାତ୍ ଦେଖିଛନ୍ତି ଯେ ଖଟ ଉପରେ କମ୍ବଳ ଘୋଡ଼ି ହେଇ ଗୋପି ଶୋଇଛି, ନିଶାକର ବାବୁଙ୍କ ମନରେ ସେ ଭ୍ରମ ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛି ଯେ ଭାଲୁଟା ବୋଧେ ବାଥରୁମ୍ରୁ ଆସି ଏ ଖଟ ଉପରେ ଶୋଇରହିଛି। ସେତେବେଳେ ସେ କେମିତି ଭୟଭୀତ ହେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଭାଲୁରୁ ରକ୍ଷା ପାଇବା ପାଇଁ ଆଖି ବୁଜି ଭାଲୁ ଭାଲୁ ଚିତ୍କାର କରିଛନ୍ତି। ଗୋପୀ ଉଠି ଆସିଛି, ଗୋପୀ ବି ନିଶାକର ବାବୁଙ୍କୁ ଭିଡ଼ି ଧରି ଭାଲୁ ଭାଲୁ କହିଛି, ମନମୋହନ ଆସିଛି। ଏ ରହସ୍ୟର ଉନ୍ମୋଚନ ହେଇଛି ଯେ ସତରେ ସେଇଠି ଭାଲୁ ନୁହଁ, ସେ ଖଟ ଉପରେ ଗୋଟେ କମ୍ବଳ ପଡ଼ିଛି। ସେ କମ୍ବଳ ଟିକ ଦେଖିଲା ପରେ ଗୋପୀ ବି କହିଛି, ଏ କମ୍ବଳଟା ମୁଁ ଘୋଡ଼ି ହୋଇ ଶୋଇଥିଲି। କଥା କ'ଣ ଥିଲା ନା, ଗୋପୀ କମ୍ବଳ ଘୋଡ଼ି ହୋଇ ଶୋଇଛି, ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଛି ଭାଲୁଟା ବାଥରୁମ୍ରୁ ଆସି ତାର କମ୍ବଳ ଟେକି ତା ପାଖରେ ଜାକି ଜୁକି ହୋଇ ଶୋଇପଡ଼ିଛି। ଏମିତି ସମୟରେ ନିଶାକର ବାବୁ ଭାଲୁ ଭାଲୁ ଚିତ୍କାର କରିଛନ୍ତି, ଗୋପୀ ମଧ୍ୟ ଉଠି ଆସି ଭାଲୁ ବୋଲି ଚିତ୍କାର କରିଛି। ଇଏ ସବୁ କଥା ଜାଣିଲା ପରେ ଗୋପୀକି କୁହାଯାଇଛି ଯେ ତୁ ଖାଲି ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଥା। ଆମେ ପୂର୍ବ ଶ୍ରେଣୀରେ ଏଇ ବିଷୟ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ, ପଢ଼ିଥିଲେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆମେ ପୂର୍ବ କାଳାଂଶର କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ। ପ୍ରଶ୍ନ ଅଛି ଆଜିର, ନିଶାକର ବାବୁ ଖଟ ଉପରେ କ'ଣ ଦେଖି ଭା ବୋଲି କହିଲେ, ଭାଲୁ ବୋଲି ଯେତେବେଳେ କହିଥିଲେ କ'ଣଟା ଦେଖି କହିଥିଲେ, ଖଟ ଉପରେ କଳା କମ୍ବଳକୁ ଦେଖି କହିଥିଲେ, କମ୍ବଳଟା କିଏ ଘୋଡ଼ି ହୋଇ ଶୋଇଥିଲା? କମ୍ବଳଟେ ଗୋପୀ ଘୋଡ଼ି ହୋଇ ଶୋଇଥିଲା, ନାଇଁ କି? ତ ଆଜି ଦେଖିବା ନିଶାକର ବାବୁ ସେତେବେଳେ ଯାଏ ଛାତିକୁ ଛୁଇଁ ଠିଆ ହୋଇଥିବା ଗୋପୀକୁ ଠେଲି ଦେଇ କହିଲେ, ଯେତେବେଳେ ଗୋପୀ କହିଲା ଯେ ମୁଁ ଏଇଟା ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଥିଲି, ମନମୋହନ ସେତେବେଳେ ତାକୁ କହିଛି ଖାଲି ସବୁବେଳେ ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଥା। ତାପରେ ନିଶାକର ବାବୁ ସେତେବେଳେ ଯାଇ ଛାତିକୁ ଛୁଇଁ ଠିଆ ହୋଇଥିବା ଗୋପୀକୁ ଠେଲି ଦେଇ କହିଲେ, ଗୋପୀ ନିଶାକର ବାବୁଙ୍କ ଛାତିକୁ ଛୁଇଁ ଠିଆ ହୋଇଥିଲା, ତାକୁ ଠେଲି ଦେଇକରି କହିଲେ, ଏଇଟା ପରା ସେମିତିଆ ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଭାଲୁର ଖବର କିଛି ରଖିଛନ୍ତି? ନିଶାକର ବାବୁ ଗୋପୀକି ଠେଲି ଦେଇକରି ମନମୋହନକୁ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଆଜ୍ଞା ଏଇଟା ପରା ସେମିତିକାଟା, ଖାଲି ସବୁବେଳେ ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଥିବ, କ'ଣ ବୋଇଲେ କ'ଣ ଗୋଟେ ଆଗେ କହିଦେଉଥିବ। ତେଣୁ କହିଲେ, ଆଜ୍ଞା ଆଉ ଭାଲୁର ଖବର କ'ଣ କିଛି ରଖିଛନ୍ତି? ମନମୋହନ ଶୋଇପଡ଼ିଛି, ଶୋଇପଡ଼ିଛି ବୋଇଲେ ବହିରେ ଦେଖିବ ଶୋଇପଡ଼ି ବି ଅଛି, ଏଠି ସଂଶୋଧନ କରିଦେବ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଶୋଇପଡ଼ିଛି। ନିଶାକର କହିଲେ, ମାନେ? ମନମୋହନ, ପାଇଖାନା ନିକଟରେ ଯେଉଁ ଫାଟଟି ଅଛି ତାରି ଭିତରେ ଦେଇ ପ୍ରାୟ ଘଣ୍ଟାଏ ଆଗରୁ ଦେଖିଥିଲି ଶୋଇଥିଲା। ମନମୋହନ କହୁଛି ଯେ ପାଇଖାନା ନିକଟରେ ପାଖରେ ଯେଉଁ ଫାଟଟି ଅଛି ସେ ଫାଙ୍କ, ତା ଭିତରେ ଦେଇକରି ମୁଁ ପ୍ରାୟ ଘଣ୍ଟାଏ ଆଗରୁ ଦେଖିଥିଲି, ଗୋଟେ ଘଣ୍ଟାଏ ତଳେ ଦେଖିଥିଲି ଯେ ଭାଲୁଟା ସେଇଠି ଶୋଇଥିଲା।
निशाकर कहते सेते दिन थिला ज्वर से कंपुला हेले वर्तमान संध्या होगला राति पुणी भालुर कुआडे ज्वर छाड़ जाए आ दिन हेले भालु ज्वर से पड़े तेनाली निशाकर कहते सेते दिन थिला जो घंटा तेज आप देखी से ज्वर से कंपुला किसी न देख सत्य जान ला बेस कथा कहीदे ना निशाकर देखनी मात्र कह घंटाए ते भालुटा ज्वर से कंपुला हेले बर्तमान ए संध्याला एवं आउ ता ज्वर छाड़ जीवन मनमोहन कह ज्वर छाड़ जा सत सिंह पराक्रम बुझला अर्थ जो ज्वर छाड़ जीव भालुर ज्वर भल हो सी आउ टे पराक्रमशाड़ी आए बलुआ हो तेणु सत सिंह पराक्रम निशाकर कह सिंह नुहे आज्ञा भालु केमती गोटे ढंग से आला संलाप चली लक्ष्य कले जापर ये जो सत सिंह पराक्रम कथा कहुई एटा गोटे यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं कि मापर एकक मापापी गोटे एकक रूपे सिंह बल को व्यवहार कराएम हॉर्स पावर कहचे इंजिन रो क्षमता टा को पावर आम हॉर्स पावर रे कहचे सेमती से सत सिंह बल बोली कहले अर्थ भालुटा सिंह ना भालुर बलटा को सिंह एकक मपा जाते निशाकर कह सिंह नुहे आज्ञा भालु मनमोहन कह से भालु कि मनीष जी हो शक्ति आल मापापी घोड़ा आउ सिंह यूनिट दरकार हुए जमीती पांच हॉर्स पावर इंजिन गोटाए सिंह बल आम एम कहे बल मापिला नहीं तेणु कहले शक्ति आल मापापी घोड़ा आ सिंह यूनिट दरकार हुए जमी पांच हॉर्स पावर इंजिन आ गोटाए सिंह बल नहीं एक कहले बेले आम देख गोटे लोकटे भारी बलुआ हो टाण लोकटा हो आम कह कि बल तार हाथी भाया बलुआटा मैंने हाथी भारी बलुआ जिते पीठ लदे से बोझे पड़े नाई सेमती एट गोटे एकक रूपे व्यवहार कर मनमोहन कहला भालू हो कि मनीष हो शक्ति आल मापापी घोड़ा आ सिंह यूनिट दरकार हुए जमीती पांच हॉर्स पावर इंजिन गोटाए सिंह बल एक कह समय सुरेश गोटाए बल्ब होल्डर सहित किसी तार आतुड़ी धरी आसी हजर सुरेश से कौन कर मनमोहन आशाकर कथबार्ता चली भितर सुरेश हाथ में गोटे बल्ब धरची होल्डर किसी तार गोटे हाथुड़ी इगुड़ा धरी आस कौन कर गोटे लाइट लगे ना कौन नहीं कि सुरेश कह गोपी चलु मो सांगे गोपी पचार कड़े तार होल्डर बल्ब धरी आई हाथुड़ी धरती कहे चलु मो सांगे गोपी पचारा कड़े सुरेश कह निशाकर बाबू को केते थर कहली आज्ञा बाथरूम बाहर गोटे स्विच रखु स्विचटा थी एत बेलू बाथरूम अंधार न था केते थर कहली निशाकर बाबू को जो बाथरूम बाहर गोटे स्विच रखु एटलिस्ट से स्विचटा जी था तो अन् करते एत समय है बाथरूमटा अंधार हो न था कि भालुटा को कंडीशन अच्छी को भाया भाव में भालु से अच्छी आम नजाणिक बसी न था आलो है आम जापार था देखिपार था मनमोहन कहे ता बाहर शुणीच भालुर कड़े भालुर आलुओ कड़े एलर्जी बुझला भालुर आलुओ प्रति एलर्जी बोली मनमोहन कही मनमोहन कौन कही बाहर शुणीच जो तुम तो स्विच लगे बोली कौच आलुओ करदेव मात्र ये जाच ना ना जो भालु को कड़े आलुओ बड़ा एलर्जी तेणु से भालु आलुओ कड़े आसे रात अंधार बाहर को बाहर सुरेश पुणी कह आसल गोपी बाथरूम भितर को तो जाहबनी देखा बाहर कौटे झूलदेले जदि ता भर को आलुओ जापे अंततः जमापड़ जीव ना कि तेणु सुरेश कह बाथरूम भितर को तो ये जाहबनी से तो बल्ब लगे हेनी एटलिस्ट बाहर कौटे गोटे बल्बटा झूलदेले जदि तार आलुओ बाथरूम भितर को जीव तालुटे कौ स्थित अच्छी से कथाटी जाणी हो
ଇସାକର କହୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଏଣେ ଆଲୁଅ ବାନ୍ଧୁଥାନ୍ତୁ, ତେଣେ ସରକାର ଭାଲୁ ଧରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଗଢି ସାରିଲେଣି, ଏଇଟା ଆଉ ଜାଣିନାହାନ୍ତି। ରେଡିଓରେ ଆନାଉନ୍ସ ହବ କଥାଟା ସୁରେଶ ଶୁଣିଛି, ନିଶାକର ଶୁଣିଛି, କିନ୍ତୁ ସୁରେଶ ଏଇଟା ଜାଣିନି। ସୁରେଶ କ'ଣ କରିଛି ନା ହୋଲ୍ଡର ବଲ୍ବକୁ ଧରି ଆଉଛି, ଭାଲୁ କେମିତି ଅଛି ଜାଣିବ। ତେଣୁ ନିଶାକର କହିଦେଲା ଯେ ଆପଣ ଏଣେ ଆଲୁଅ ବାନ୍ଧୁଥାନ୍ତୁ, ତେଣେ ସରକାର ଭାଲୁ ଧରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଗଢି ସାରିଲେଣି। ସୁରେଶ କେମିତି ଜାଣିଲେ? ନିଶାକର ଟିଭି ନ୍ୟୁଜ୍, ଯିଏ ଯେଉଁଠି ଅଛନ୍ତି ଯେମିତି ଅବସ୍ଥାରେ ଭାଲୁକୁ ଦେଖିବ ସ୍କ୍ୱାଡ୍କୁ ଖବର ଦେବ, ଏଇଟା ଆନାଉନ୍ସ ହେଇଥିଲା ନାଇଁ ଟିଭିରେ? ଗୋଟେ ଆନାଉନ୍ସ ହେଇଥିଲା, ଯିଏ ଯେଉଁଠି ଯେମିତି ଅବସ୍ଥାରେ ହଉ ଭାଲୁକୁ ଯଦି ଦେଖିବ ତାହେଲେ ଏ ସ୍କ୍ୱାଡ୍କୁ ତମେ ଖବର ଦେବ। ସୁରେଶ କହୁଛନ୍ତି ନ୍ୟୁଜ୍ଟା ଶୁଣିସାରିଲା ପରେ ବି ଆପଣ ଚୁପ୍ ହେଇ ବସିଛନ୍ତି, ଅର୍ଥାତ୍ ଆପଣ ମେସ୍ର ମ୍ୟାନେଜର, ଯଦି ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ଶୁଣିଲେଣି ଯେ ସରକାର ଭାଲୁକୁ ଧରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଗଠନ କରିଛନ୍ତି, ଫେର ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ଭାଲୁଟି ଆମର ବାଥରୁମ୍ ଭିତରେ ଅଛି, ତାହେଲେ ଆପଣ ଚୁପଚାପ ଅଛନ୍ତି କେମିତି? ଆପଣ ଯାଇ ସେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍କୁ ଖବର ଦେଉନାହାନ୍ତି ଯେ ଭାଲୁ ଆମର ବାଥରୁମ୍ରେ ଅଛି। ସେଇଟା କହିବାକୁ ଯାଇ ସୁରେଶ କହୁଛି ଯେ ନ୍ୟୁଜ୍ଟା ଶୁଣିସାରିଲା ପରେ ବି ଆପଣ ଚୁପ୍ ହେଇ ବସିଛନ୍ତି ମନ ମନ ନା, ଆଖି ବୁଜି ଭାଲୁ ଭାଲୁ ଭଜୁଥିଲେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳଠୁ। ମନ ମନ କହୁଛି କାହାକୁ? ନିଶାକରକୁ, ମାନେ ସୁରେଶକୁ କହୁଛି ନିଶାକର ବିଷୟରେ। ମନମୋହନ ସୁରେଶକୁ ନିଶାକର ବିଷୟରେ କହୁଛନ୍ତି କ'ଣ ନା ନା, ଇଏ ବାବୁ ଚୁପଚାପ ବସିନାହାନ୍ତି, ଆଖି ବୁଜିକିରି ଭାଲୁ ଭାଲୁ ବୋଲି କରୁଥିଲେ, ଯେଉଁଟା ସେ ଦେଖିଛି କମ୍ବଳଟାକୁ ଦେଖିକି। ସୁରେଶ ଗୋପି ହାତରେ ତାର ବଲ୍ବ ଗୁଡ଼ାକ ଧରେଇ ଦେଇ ପୁରା ଡେଇଁ ପଡ଼ିଲା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ, ଆଜି ମୁଁ ଯାଉଛି ଏବେ ଖବର ଦେଇଦେବି ଆଉ ନାଇଁ। ସୁରେଶ କହୁଛି ଗୋପି ଭର ମୁଁ ଚାଲିଲି, ଅର୍ଥ ହୋଲ୍ଡର ୱାୟାର ବଲ୍ବ ହାତୁଡ଼ି ଏସବୁ ତୁ ଧ, ମୁଁ ଚାଲିଲି। ମନମୋହନ କୁଆଡ଼େ? ସୁରେଶ ପୋଲିସ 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 କାହିଁକି? ସୁରେଶ ଓହୋ, ନହେଲେ ବି ସେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଶଳ ଭାଲୁ ଦିନଟା ଯାକ ଆମ ଝାଡ଼ା ପରିସ୍ରା ବନ୍ଦ କରିଦେଲାଣି, ମୁଁ ଯାଉଛି ନା। ସେ ପୋଲିସ କି କହି ବୋଲି କହିଲାଣି କିଏ? ସୁରେଶ ମନମୋହନ ପଚାରୁଛି କୁଆଡ଼େ ଯିବୁ? ସୁରେଶ କହୁଛି ପୋଲିସ ପୋଲିସ, ତାମାନେ ମୁଁ ପୋଲିସକୁ କହିବାକୁ ଯାଉଛି। ସୁରେଶ କହୁଛି ଓହୋ, ଏ ପୋଲିସକୁ କାହିଁକି? ପୋଲିସକୁ କାହିଁକି ବୋଲି ପଚାରିଲେ ସୁରେଶ କହୁଛି ଓହୋ, ନହେଲେ ଏବେ ସେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍, ଯେଉଁ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଭିତରେ ଖାଲି ତ ପୋଲିସ ନାହାନ୍ତି, ପୋଲିସ ଅଛନ୍ତି, ବନ ବିଭାଗ କର୍ମଚାରୀ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ ତୁମର ଶିକାରୀ ଅଛନ୍ତି, ସ୍ୱେଚ୍ଛାସେବୀ ସଂଗଠନ ଅଛନ୍ତି, ଯିଏ ବି ହଉ ସେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍ ଗଠନ କରିଛନ୍ତି, ମୁଁ ତାଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଉଛି। କାହିଁକି ନା ଭାଲୁଟା ଦିନଟା ଯାକ ଆମର ଝାଡ଼ା ପରିସ୍ରା ସବୁ ବନ୍ଦ କରିଦେଲାଣି, ମୁଁ ତେଣୁ କହିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି। ନିଶାକର ହଠାତ୍ ଡେଇଁ ପଡ଼ି ତା ସାମ୍ନାରେ ଠିଆ ହୋଇଗଲେ, କହିଲେ ନିଶାକର କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି, ଆପଣ କ'ଣ ପାଗଳ ହୋଇଗଲେ? ସୁରେଶ କାହିଁକି? ନା ଆପଣ ଭଳି, ନିଶାକର କହୁଛି ଆପଣ ଭଲ କରି ଜାଣିଛନ୍ତି ଭାଲୁ ବିଶ୍ୱାସଘାତକକୁ କ୍ଷମା କରେ ନାହିଁ, ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କ ଜିଭ ଟାଣି ତା ଉପରେ ଯଦି ସସେମିରା ଲେଖିଦେଲା ବଢ଼ିଆ କଥା ନାଇଁ, ତେଣୁ ଭାଲୁକୁ ଡରିକିରି ଆମେ ଘର ଭିତରେ ଚୁପଚାପ ରହିବା, ବିଶ୍ୱାସଘାତକ ଜମା କରିବା ନାହିଁ। ପିଲାମାନେ ଏଇଟାର ଅର୍ଥଟା କ'ଣ ବୁଝିପାରିଲେ ନା ତମେ? ଦେଖ ଇଏ ସୁରେଶ ଯେତେବେଳେ କହୁଛି ଯେ ମୁଁ ଯାଇକିରି ସେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍କୁ ଖବର ଦେବି, ନିଶାକର ସେତେବେଳେ ତାକୁ ମନା କରୁଛି ଯେ ତମେ ଯାଅ ନା, କାହିଁକି ତମେ ପାଗଳ ହେଇଗଲ ନା କ'ଣ? ସୁରେଶ ପଚାରୁଛି କାହିଁକି ସେଇଠି? ନିଶାକର କହୁଛି ଯେ ତମେ ଭଲ କରି ଜାଣିଛ ଭାଲୁ ବିଶ୍ୱାସଘାତକୁ ସହ୍ୟ କରିପାରେ ନାହିଁ। ସେ ରଜାପୁଅ କଥା ମନେ ପକେଇ କହିଦେଲେ ସସେମିରା ଗପର, ଯେ ରଜାପୁଅ ବିଶ୍ୱାସଘାତ କଲା ବୋଲି ଭାଲୁ ତା ଜିଭରେ ସସେମିରା ଲେଖିଦେଇଥିଲା, ତେଣୁ ଆଜି ତମେ ଯଦି ବିଶ୍ୱାସଘାତ କରିବ, କହିବାର ଅର୍ଥ ଏହା ଯେ ଭାଲୁ ଆମକୁ କେତେ ବିଶ୍ୱାସ କରିକିରି ଆମର ଏ ଘର ଭିତରକୁ ଆସିଛି, ଆମର ବାଥରୁମ୍ ଭିତରେ ସେ ଲୁଚି ରହିଛି, ଯଦି ତା ବିଶ୍ୱାସରେ ତମେ ବିଶ୍ୱାସଘାତକତା କରିଯାଇ ସେ ସ୍କ୍ୱାଡ୍କୁ ଖବର ଦେବ, ତାହେଲେ ଭାଲୁ କ'ଣ କରିବ, ତମ ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ଜିଭକୁ ଟାଣି ସସେମିରା ଲେଖିଦେବ ନାଇଁ। ମନମୋହନ ହସି ହସି କହୁଛି ଗୋପିଆ ଭଳି ଆପଣ ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖିବା ଆରମ୍ଭ କଲେଣି ନା କ'ଣ? ଗପର ଭାଲୁ ଜଙ୍ଗଲରୁ ଆସି ଆମ ପାଇଖାନାରେ ଲୁଚି ନାହିଁ, ବୁଝିଲା? ମନମୋହନ ହସି ହସିକିରି ନିଶାକର ବାବୁଙ୍କୁ କହୁଛି, ମନମୋହନ ହସି ହସିକିରି ନିଶାକର ବାବୁଙ୍କୁ କହୁଛି ଯେ ଆପଣ ମଧ୍ୟ ସେ ଗୋପୀ ଭଳି, ଗୋପୀ କି ଗୋପିଆ, ଆମେ ଯେମିତି ହରିକି ହରିଆ ଡାକୁଛେ, ଗୋଟେ
परिहास करिया छल रे सेमती से कहि जे गुपिया भली आपण कोन स्वप्न देखियो आरंभ करले ना कोन से गप्पर भालुडा जोडा रजापुर जिभरे सस्य मेरा लिखि दिला से भालु आइ गिरे हमर पायखाना रे लुचि रहिनी सुरेश ता छडा आमे बा विश्वासघातकता करबा को जिबु काहे कि आम तो भालु के विश्वासघातकता करिवनी त से काहे कि हमर लिखि दो निशाकर को जे विश्वास बुझिले आज्ञा ए जगतटा विश्वास रे चलिछि अवश्य प्रमाण मागिले दबा कष्टकर ए भालु कथा धरंतु ना जे कोनोसी कारण रहो ना काहे कि भालु जंगल छाड़ी पळै आछि एटा तो मिछ नै ना कोन कारण रो आछि काहे कि आछि केते दिन रहइबो कोन करबो से कथा हम पाखरे खबर नै किंतु भालु आसीछि एटी विश्वास तेणु संसारटा विश्वास रे चलिछि ए जगतर सब कथा हम उपरे आमे विश्वास करूचे तेणु एटी को मते विश्वास करिया को पड़िबो तेणु निश्चाकर कहुछि विश्वास बुझिले आज्ञा ए जगतटा विश्वास रे चलिछि अवश्य प्रमाण मागिले देबा कष्टकर ए भालुक कथा धरंतु ना जे कोनोसी कारण रो होना काहे कि भालु जंगल छाड़ी पळै आसीछि मन मन कहुछि पिला पिलिंग को ऊपर अभिमान करी होई थाई पारे हो ठट्टारे कहुछ आ कौन में आसला जानने जो तुम कह चले कम पिला पिलिंग को ऊपर अभिमान करी आस थाई पारे माने घर भितर देखियो पिले जदी झगड़ा झाटे हो जाइयो स्त्री पिला छुआ सहित तो किछ गोटे झगड़ा होते घर स्वामी बाहर कड़े पल जाए राग रुषारे जा कूड़े रही थो का फोन उठेबन कथा हेनी नहीं कि सेमती मनमोहन भी कह मनमोहन कहते जे ए भालुटा जो पड़ी आसी बोधे घर पिला छुआ सहित तो कौन गोटे झगड़ा झाटी हो राग रुषा अभिमान करके आई पारे निशा कर आहा मो कदा शुणु ना जदिबा पलै आसला ए सहर तो अनेक घर अच्छी अनेक बेडरूम ड्रइंग रूम अच्छी खूब दामी दामी सुभाषित बाथरूम लैट्रिन इत्यादि भी अच्छी अथच आमर ए भंगा ददरा सीउड़ी उठा बाथरूम को सिलेक्ट कला कहीं विश्वास करश्वास न करते ये आसता निशा कर केमी मजा कथा कौच नहीं आप शुणुना कहीं ये थट्टा परिहास कर भालु जदि पलै आसला ए सहर में अनेक बड़ बड़ कोठाघर अच्छी जो मानकर बाथरूम टाक आम ड्रइंग रूम टा सामान हेनी बड़ बड़ ड्रइंग रूम अच्छी बेडरूम अच्छी बाथरूम अच्छी नहीं भल भल सुभाषित बाथरूम जोटे उड़ोनेल लगे बहुत प्रकार सुगंधित द्रव्य थुआई थी भाया लैट्रीन बाथरूम छाड़ी आमर जो भंगा रुजा ददरा सीउड़ी उठा थी बाथरूम को से आसला कहीं लिखे आम देख निशाकर सहर में अनेक बेडरूम ड्रइंग रूम अच्छी खूब दामी दामी सुभाषित बाथरूम लैट्रीन इत्यादि भी अच्छी अथच से आमर ए भंगा ददरा सीउड़ी उठा बाथरूम को सिलेक्ट कला कहीं तो कहार अर्थ ये जे भालु आम उपर ये विश्वास करी से भल भल घर बाथरूम सब छाड़ी से आमर ए बाथरूम पाख को आम घर बाथरूम को आसी जाए सुरेश कहीं निशाकर विश्वास गोपी आज्ञा गोपी कहे आज्ञा ताल आलुओ चलो ना से कौन मैं ये कथा जानव ताको हाथ में धरे वायर बल्ब होल्डर से पिला पचारे आज्ञा आउ बल्ब जलब ना आलु जलब ना निशा कर ना था आज राति था कल की देखा भालुर विश्वास प्रति आस्था रखा जाऊ तू जा गोपी चलला पिला लोक सी कौन कर जहाँ आदेश दे तेणु निशा कर कहे भालुर विश्वास प्रति आस्था रखिकी आज राति था अंधार चलो कल की ताओ कथा देखा चिंता करिया तेणु गोपी तू जा गोपी चलीगला मनमोहन पचार जो कथाटा सिंपथेटिकाली कहते ना भयरे निशागर को मनमोहन पचार आप जो कथा कहते ये गोटे सिंपथेटिकाली कहते ना भयरे डरिकी कहते निशागर मनमोहन बाबू आलुरे खाइले गुड़ अंधार रे खाइले भी से गुड़ अर्थ जिनसा गोटे आप आलुरे खाऊ गुड़ा खाऊ अंधार रे भी जी खाइबे से गुड़ एका खाऊ अर्थ जिनसा गोटे
तेणु सी भी सी कह सिंपाथी कह भय जहाँ भी मो कथा हूँ गोटे कथा सुरेश आज दिनटा सारा तो उपवास रखेले रातिटा खाइबा कथा जोना ना बाथरूम भी जीवा मना भालुटा एमती दंड देव बोली आगर जड़ा नथिला सुरेश मनर बड़ क्षोभटा कहीदे कि हईराण हो गला कि असुविधार कथा है आज दिनटा सारा उपवास रे रातिर खाइबा कथा मत कि जड़ा ना बाथरूम भी जीवा मना झाड़ा परिसर सब बंद नहीं भालुटा एमती दंड दब बोली आगर कि जड़ा नथिला मनमोहन खाली कौन से भाईटा इंटरव्यू दबा को आसला से भी बंद हो गला कि भालु आसला भालुपाई बोलिए मो भाईटा इंटरव्यू दब बोली आसला तार इंटरव्यू भी बंद हो गला ईशाकर मनमोहन माने ईशाकर जो भालु भय रे आज इंटरव्यू बंद माने स्थगित रखाई नहीं इंटरव्यूटा पूरा बंद हो जाए भालुर भय आज इंटरव्यू बंद टीवी अनाउंस कर सारी देखो भालु आम प्रति केमी दया कर समस्ते जिते बड़े अजणा विपद को भय करी कबाट कि घरे पशिंट आम से भयटा को आम आखि सामने रखीचु किड़े दया कर निशाकर कहे भालु भय आज इंटरव्यू बंद होटा टीवी अनाउंस कर किंतु देखु लोक मैंने जाणी ना भालु कौटी अच्छी खाली भालु सहर भितर पशि एति शुणी शुणी से डरी भय हो भय भीत ही रही किंतु भालु आम को एत दया कर सारे भालु आम ये आस रही बोलिए समस्त जिते बड़े अजणा विपद को भय कर कबाट खेली घरे पशिंट आम से भयटा को आम आखि सामने रखीचु अर्थ भालु आम पाखे अच्छी आम जाणी भयटा कौन आम भल भाव जाणीचु मनमोहन कह किंतु ताद्वारा कौन फरक पड़ी बाहर हो कि घरे हो आम तो डरिक अच्छे ना बाहर जो मैंने जाणी ना भालु कौटी अच्छी से मैंने डरुंच आम जाणी भालुटा आम बाथरूम अच्छी आम भी सेमती डर भयर अच्छे तेणु से पचार द्वारा फरक कौन हो पड़ी आम समस्ते तो घर भितर बंद सुरेश बंद बंद खाइबा बंद शोवा बंद झाड़ा परिसर सब बंद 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 नहीं पूरा गोटे चल्ला गोटे तुम भी तोफान गोटे स्लोगान हाई विप्लव कला स्लोगान सेमती सुरेश आरंभ करदेला सब आज बंद मनमोहन जीवन रोटे दिन भालुपाई बंद ये भालु कौन आसला जीवन रज गोटे दिन भालु पाई सबकि बंद हो गला निशाकर कहे एमती केते बंद जीवन रे आसवा आज्ञा यहाँ कौन बड़ कथा भालु पाई गोटे दिन बंद हो गला कौन है जीवन रे एमती आर केते दिन बंद कथा आसव सुरेश ना आम ए बंद बरदास्त करना सुरेश कहे आम बंद को बरदास्त करना मनमोहन कह आम आंटी भालु स्क्वाड को खबर दबु भालु पाई जो स्क्वाड गठन कराई से स्क्वाड को आम खबर दबु सुरेश एंड वी मस्ट सुरेश भी तक सपोर्ट कर ठीक अच्छे मुझे चाहूँगी दुईज जाक पूरा उत्तेजित देवकांत भितर को आसला ता हाथ में खंडे बही देवकांत इंटरव्यू दबा को आसना पढ़ापढ़ी करवा पाटी तेणु हाथ में खंडे बही धरिक भितर को आवकांत मिलगला मिलगला कौन मिलगला भालु तो भितर रही ये हाथ में बही खंडे धरी आसिक मिलगला मिलगला निशाकर पचारा कौन मिलगला देवकांत इंटरव्यू पाई आनी मो जनरल नॉलेज बही भितर थिला प्रश्न उत्तर टाइम नहीं कि तेनाली कह देवकांत कहला इंटरव्यू पाई जो मो जनरल नॉलेज बहीटा आनी भितर थिला मनमोहन कौन थिला देवकांत कह भालु विषय गोटे रचना आजिकल परिवेश वन्यजंतु सुरक्षा गोटाए गोटाए बड़ टॉपिक तो से सब इंटरव्यूर प्रिपरेशन बही रे ए सब थाए अर्थात भालु संबंध में जो पूर्वर आम गोटे आलोचना करें
ये भालु सहर को जदि पशी आसी कौन पाई आसी से कौन पाए केते दिन एटे रहिबो तार मोटिव कौन अर्थ भालु कौन खाए कौन पिए काहेकि भालुर रुचि कौन ये सब कथा जो आगुरु आलोचना होगा ता उपर देवकांतर रिसर्च चलता खोजुला जीटा कौटे मिल तेना भालु विषय गोटे रचना ता बहरे मिल जाइए सी खुशी आसिक कौन मिलीगला मिलीगला ईशाकर कौन देखिले भालु एक स्तन्यपायी प्राणी कि नुहे अंडा दिए ना पिला जन्म करे कौन खाए कौटी शुए बाहरे बढ़िया कथा भालु तो आसिक बाथरूम अच्छी आंकर खाया पीवा बंद हो गला झाड़ा परिश्रम बंद हो गला तथा भालु उपर गवेषणा चलला तेणु निशाकर कहे देख से बहरे कौन लिखाई जो भालु विषय रचना अच्छी से भितर कौन लिखाई भालु गोटे स्तन्यपायी प्राणी कि नुहे अंडा दिए ना पिला जन्म करे आसे कौन खाए कौटी शुए ये सब कथा टी देखिद मनमोहन भी ताक आयास कर ब्रेकफास्ट लंच डिनर सब खाए डनलप बेड रे शुए लैवेंडर साबुन रे गाधाए या पे गोटाए दिन मनीष अणनिश्वास होगला या विषय रिसर्च नहीं तो रिसर्च चलते निशाकर कथा शुणी मनमोहन भी टी विरक्त तेरे से भी कौन कह जे भालु विषय तुम गवेषणा चलू कौटे खाए कौटे शुए कौन खाए से अंडा दिए ना स्तन्यपायी प्राणी पिला जन्म करे कि ये कथा पचार ब्रेकफास्ट लंच डिनर सब खाए भालु डनला बेड रे शुए भालु लैवेंडर साबुन लगे गाधाए नहीं मनीष गोटे अणनिश्वास हो गला तुम आउपर पुणी आरोप गोटे रिसर्च चल निशाकर यहाँ कौन ठीक कले आपण ये जो कथा कर ठीक कर मनमोहन घोड़ा डिंब कली कौन खाइबा से कथा न बुझी एटे भालु प्रति दरद उछुली पड़ी दिन जाक गला रात कौन टे रांधे खाइबा पीब कौन कर मनुष्य से चिंता ना मात्र भालु विषय रिसर्च चलती से मनमोहन कहे निशाकर जो पचार ठीक कले मैंने भालु गोटे परिहास कला कथा कहीं कहले मनमोहन से घोड़ा डिंब कले आम बेले विरक्त हो गले एमती कह घोड़ा गोटे डिंब कै डिंब दिए ना आम विरक्त प्रसंग में जो विरोधाभास कथा आसे से घोड़ा डिंब कथा आसे अर्थ घोड़ा के डिंब दिए ना तेणु से कहे कौन खाइबा से कथा न बुझी एटे भालु प्रति तुम दरद उछुली पड़ी सुरेश तू कि जा कह मनमोहन भालुटा ए घर विदा नहला जाए ए घरे आमे कहारी किसी फ्रीडम ना तेणु स्क्वाड कथाटा कहती अर्थ मुझे स्क्वाड को जनईद आम के कले ये भालु जो पर्यंत आम घर छाड़ी जाइनी से पर्यंत आम कई खुशी से रही पार ना भय को पाखे रखी रही पड़ो तेणु आम फ्रीडम बोली किसी नाई ये मुझी जे आम जो आंटी भालु स्क्वाड गठन कराई ताको आम खबरटा जड़ेद मनमोहन अबे रख से स्क्वाड फर घरवाला चूर्ण देवाई जो बाउंश रखीला से गुटे दरकार ये भारी पड़ा पूरा जोद्धा किए मनमोहन सी तो जड़े गदाधरी बुलाऊला ये कला गोटे बाउंश आने से बाउंश मुझे भालु को गेजी ठे मारदेवी आओ नहीं तेणु कह से स्क्वाड फर्ड कथा रखे घरवाला जो चूर्ण देवाई बाउंश रखीला से गोटे दरकार आने देवकांत कहला कौन कर भाई मनमोहन कह पिटी भालु को पिटी भालु कौन गोटे ताइार से थी भालु को आज से बाउंश आने पिटी तहरे देवकांत कह बहरे लिखी भालु गोटा हिंस्र प्राणी प्रतिशोध प्रवण भी कथ कथ बही कथ कह इंटरव्यू दवाक आई कंपिटेट पिला नहीं से कह भाई आईटा ये भूलटा भी करूँ कहीं आपड़ जी भालु को से बाउंश पिटे भालु भी आपण को प्रति आक्रमण कर आपण आक्रमण कले से प्रति आक्रमण कर तेणु कह बही लिखी भालु गोटाए हिंस्र प्राणी प्रतिशोध प्रवण भी मनमोहन कह दरकार पड़े मनीष ताठ आहुरी बेस हिंस्र होटा भालु कि हिंस्र मनीष जी दरकार पड़े ये हिंस्र प्राणी अधिक हिंस्र हो जाए सुरेश ठीक कह मनमोहन पशु मनीष को मार दिए एक जमी ठीक मनीष भी पशु मांस खाए
एक कथा सेमिति ठीक ठीक कथा ना, पशु हिंस्र तेणु मनीष को मारिक मनीष मांस खाए, सेमिति मनीष कौन छाड़ी कि पशु को मारिक पशुर मांस खाए ना, तेणु मनीष पशु कहीं हिंस्र हो पार नहीं। ठीक कथा निशाकर कह तफात भितर इतनी आम रंधा मांस खाऊ आने कंचा बढ़िया थट्टा परिहास चलती। पशु मनीषर मांस खाऊ, मनीष पशुर मांस खाऊ, किंतु तफात कौन पशु जो मांस खाऊ मनीषर कंचा मांस खाऊ, मात्र मनीष जो पशुर मांस खाऊ कौन कर रंधा मांस खाऊ, मांस को सीझे खाऊ। मनमोहन कहला इच्छा कले मनीष भी पशु हो पारे, खाली पशु कौन मनीष इच्छा कले से पशु हो जापर। गोपी दौड़ी दौड़ी चित्कार कर आसला तले पड़गला, ये पिलाटा कौन कर बारंबार खाली स्वप्न देखुची, एबे कुआडे से स्विच होल्डर धरी ठिया हेगला। पुणे जितना निशाकर कहला जा गोपी तू जा पलैला आर भितर को, एवं आउे कुआडे दौड़ी दौड़ी आ जाने आउ गए कौन कह लगुच ना कि गोपी दौड़ी दौड़ी आसला मरीगली मरीगली लो माँ मत मारी पकेला। कौट भालू सतरे आपको अटाक कला कि भालू बाड़ेला ना कौन आई चित्कार कर मरीगली मरीगली लो माँ मत मारी पकेला। समस्ते घेरीगले निशाकर तले उठेला, निशाकर कह उठ उठ बाबा कौन है कहलु आहा कड़े विकल पचारा पिलाटा कौन आई मरीगली मरीगली बोले कहला मारि पकेला लो माँ बोली कहूँ सतरे कौन भालुटा गोपी की मारि पकेला ना कौन ए समस्ते घेरी जाइंट। निशाकर उठो उठ उठ बाबा कौन है कहलु गोपी पिटिला। निशाकर पिटिला किए पिटिला गोपी से भालुटा। हाँ भालू को गोटे बाथरूम आई गोपी कौन पिटी पकेला। निशाकर ए कौन कहु तू गोपी कह देखुना गालटा मो गाल को पूरा गोटे जबड़ा लगे पिटी दे मत। निशाकर आहारे गाल नोला बसी जा भालुटार बड़ सान ज्ञान ना भालू जी बाड़ेला बाड़ेला बड़ बड़ लोक देख क्या कौन सीना बाड़े था छोट पिला गोटे बाड़ेला। निशाकर पूरा दर्द उछली पड़े ना भारी मन में कष्ट गोपी की भालू कहीं बाड़े पकेला बोल नहीं तेणु गोपी जो गाल देखे निशाकर कह आरे गाल नोला बसी जा भालुटार बड़ सान बोली ज्ञान ना। मनमोहन तत्ते के पिटला गोपी आज्ञा मु पायखाना स्काईलाइट उपर चढ़ी देखु थी कौन करखाना भितर जो स्टूलटा पड़नी आज्ञा मुमती जानवी से ताऊपर चढ़ी मनीष बासना पाई उंकि उठी आसी ठाक ना जबड़ाटे मो गाल देला तो बसे गोपी कहे जे आज्ञा मुमती जानवी से भालू कौन ये जो पायखाना रो स्काईलाइट टा छुपरे से स्काईलाइट उपरे चढ़ी मु देखु थी भालू कौन करछी। भालू कौन करछी ना पायखाना भितर जो स्टूलटा पड़ी पायखाना भितर आंकर स्टूल कमी पड़ा मुझे का पायखाना भितर स्टूल थिवार नहीं आंकर पायखाना गोटे स्टूल थिला से स्टूल उपरे भालूटा चढ़ी पड़ी नहीं केमती जानवी बोली कह गोपी जितने मुझे चाहूँगी मनीषर बासना बाजी जा सेत बेले से भालू तो स्टूल उपर चढ़ ढाएकना मो गाल गोटे जबड़ा देला तो बसे देवकांत कह ठीक भालू उच्च जगह को चढ़ी पारे आंपुड़ा कामुड़ा पर जबड़ा भी गाल लगे पारे बुझला ये कौच कहे देवकांत कह ठीक ठीक बहरे भी लिखाई थोड़ा से पिला बही पढ़िया पिला कहे भालू उच्च जगह को चढ़ी पारे आंपुड़ा कामुड़ा करी पारे आउ मनीष भाला जबड़ा भी लगे पारे नहीं सुरेश आउ आमे भी सब सही पारू भालू मानु आम सब सहुथ नीरव सहब दिन सारा एमती गला रात एमती हम आम मेस भितर रहीक पिलाटू आम बाड़ेबा भी आरंभ कला आम कि नीरव सब सहब नहीं तेना पे आमको आहरी नीरव सहवाक पड़ो कहीं आम एकांगिका सरनी एकांगिका को सारे आमको आहरी नीरवर सहित पाठ पढ़ाक पड़ो। आज कालांश को आम ये रखा बर्तमान देखिए आज प्रश्न कौन अच्छी भालुर क्या प्रति आलर्जी बोली मनमोहन कही भालुर आलुओ प्रति आलर्जी बोली मनमोहन कही।
शक्ति और बल मापापी कहार यूनिट दरकार हुए शक्ति और बल मापापी सिंह और घोड़ार यूनिट दरकार हुए बुझिपारे बोले जहाँ प्रश्न अच्छे आपजे संग्रह कर लिखे आवशिष्टांश को परवर्ती श्रेणी में आलोचना करवा रोची धन्यवाद।